Who? So hey, what's up? Today I'm back to another video. वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर एक बार एक नई वीडियो में। आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फनी मीम को। देखते हैं आज की हमारी वीडियो कैसी होने वाली है। तो चलिए लेट्स गो। सर पे सवार चढ़ा नाम पे इनाम लौटे घर से फरार लपड़े हजार खून सर पे सवार चढ़ा नाम से फरार बवाल। प्राइवेट स्कूल टीचर एंड गवर्नमेंट स्कूल टीचर। भाई ये तो प्राइवेट का था पहला वाला और गवर्नमेंट का। आजकल पढ़ाने का तरीका ही बदल गया है। मैंने कभी ऐसा कुछ देखा नहीं था, सुना नहीं था। आजकल क्या क्या देखने को मिल रहे हैं यार। सोशल मीडिया है ना, सब कुछ आ जाता है। राधे राधे गुरु जी आपको कोटे में गुरु जी है गुरु जी क्या कह रही कोटे में गुरु जी है आपको कोटे में गुरु जी है। मेरे भाई कहाँ से लोग आ जाते हैं यार। तुम नहीं बोल पा रहे हो, क्या जरूरत है राधे राधे बोल के शांत हो जाओ, हाथ जोड़ लो, जो भी क्वेश्चन है उसे पूछो यार। मतलब mes études dessus, j'ai fait beaucoup de points, j'ai pris du ventre et donc j'ai souvent le ventre. साथ बहुत हरामी है सारे। बताओ यार ये क्या है। तुम ऐसे भी तो देख सकते हो यार। वो साले देखना है चाहे ऊपर नीचे करके, चाहे जैसे बस देखना है। भाई किसने ये रील मेरे पास सेंड की है। इसे ऐसा रील ना है। Who? बहुत तेज हो रहा है ये डर्टी माइंड। मुझे पता है तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा था। हाँ? भाई यार जो लोग देखे रहेंगे वही जानेंगे। आप पहली बार ऐसा कुछ देख रहे हैं तो देखो देखो दरिंदगी चेहरे से टपकती है। नंबर 1 का कमीना है। समझ सकते हो यार। आंसू पोंछने वाले तो बहुत मिलेंगे, लेकिन मूछ काटने वाला सिर्फ अपना एक भाई Durgesh Naika. बस ये तो सही है यार, एकदम पूरा लाइन टू लाइन फिट हुआ है। आंसू पोंछने वाला कई मिलेंगे लेकिन मोच काटने वाला एक ही भाई, दुर्गेश नाइक। भाई यार लोग कहाँ से दिमाग लेकर आ जाते हैं लोग यार वीडियो बनाने के लिए। हाँ बताओ भाई, आजकल बहुत खतरनाक ट्रेंडिंग चीज देखने को मिल रहा है। आप बस देखते रहिए यार। यहाँ साला दिमाग पागल हो जा रहा है वीडियो देख कर। बहुत खतरनाक है यार। तुम यार दिमाग कहाँ से लेके आए हो ऐसा बनाने के लिए। दोस्तों हेयर स्टाइल थोड़ा सेट कर लें यार, जान दो। यहीं पर करते हैं अपने वीडियो को एंड। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू। क्या भाई ये क्या था। सॉरी यार सॉरी। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।